कुछ लोग स्लैब के अंदर बीम डलवाते हैं। ऐसी बीम स्लैब में ही छिपी रहती है, बाहर से दिखाई नहीं देती। ऐसी बीम की गहराई स्लैब की थिकनेस के बराबर दी जाती है। बीम की गहराई जितनी ज्यादा होगी, बीम उतनी ज्यादा मजबूत होगी। इसे एक सिंपल एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर इस स्केल को बीम मन लें और इस पर 50 ग्राम का वजन रखे तो ये बैंड हो जाती है, क्योंकि इस बीम की गहराई बहुत कम है। अब इसी बीम को अलग तरीके से रखते हैं जिससे इसकी गहराई ज्यादा हो। ऐसा करने से यही बीम 200 ग्राम का वजन आराम से ले जाती है, बिना बेंड हुए। इसीलिए हिडन बीम की जगह पर नॉर्मल बीम दे और उसकी गहराई ज्यादा